सेंट्रल एवेन्यू रेसिडेंशियल सोसाइटी ऑफ अपोलो हॉस्पिटल्स बिलासपुर के संयुक्त तत्वाधान में आज 21 अप्रैल को विशाल निःशुल्क स्वास्थ्य शिविर व जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन सोसाइटी कैंपस में किया गया। इस अवसर पर अपोलो के हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अभिषेक, वरिष्ठ स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर रश्मि शर्मा, डॉक्टर इप्शिता, वरिष्ठ शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुशील कुमार, जनरल मेडिसिन विशेषज्ञ डॉक्टर मंदार एवं हड्डी रोग डॉक्टर असाटी, डॉक्टर संकेत ठाकरे ने निःशुल्क परामर्श दिया।